अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10th क्लास क्या हाल है? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। और चलें, मौसम बहुत अच्छा हो गया तो हम पढ़ाई भी अच्छी कर सकते हैं। ऐसा है कि चलें पहले दुआएं पढ़ लेते हैं, फिर हम अपना लेक्चर को कंप्लीट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। चलें जी, हमारा लेक्चर था सियाहत की अहमियत, पाकिस्तान में सियाहत के लिए क़ुदरती और थकाफ़ती कशिश। हमने इसमें देखा था सियाहत किसको कहते हैं, फिर हमने इसमें ये देखा था कि सियाहत का हमारे क्या क्या है। हमारे यहाँ पे मुक़द्दस मकामात हैं, फिर हमारे बुलंद वाला पहाड़ हैं, आसार कदीमा हैं। फिर हमने सियाती मकामात आगे पढ़े थे, पाकिस्तान के कौन कौन से सियाती मकामात हैं। इसमें हमने कुदरती मनाजिर से कैटेगरीज बना ली थी। फिर मजहबी सियाहत के मकामात हैं और फिर अहम तारीख़ी मकामात। इसके तरह नाम मुश्किल थे, उम्मीद है आपको याद हो गए होंगे। इलाकों के हिसाब से थे, ये अलग से शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। आगे आ जाए। आगे हमने पढ़ा था कि पाकिस्तान के शोबे सेहत के हवाले से बैनुल अक़वामी तासुरात क्या है। पाकिस्तान के बारे में बहुत अच्छे तासुरात हैं, बस ज़रूरत इस बात की है कि हम इसको अच्छी तरह से मैनेज कर लें। चलिए जी, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है पाकिस्तान के शोबे सेहत की कारकर्दगी। अब पाकिस्तान का शोबा सेहत जो वो उसकी कारकर्दगी क्या है, वो क्या कर रहा है। बेपनाह वसाइल रखने के बावजूद पाकिस्तान में शोबे सेहत अभी तक खातिर ख्वाह कारकर्दगी दिखाने में नाकाम रहा है। यानी वो काम नहीं जो उसको करना चाहिए वो नहीं है। शोबे सेहत दुनिया की मईशत में सालाना औसत तकरीबन 10% हिस्सा अपना डालता है। यानी अगर यहाँ से इनकम हो तो जो हमारी मुल्क की कौमी आमदनी वो 10% 10% आमदनी यहाँ से मिल सकती है। लेकिन पाकिस्तान में इसका हिस्सा महज 2 से 3 यानी 2-3% सालाना 10 होना चाहिए, जबकि 2 से 3 तक ही है। शोबे सेहत की पसमानदगी की एक बड़ी वजह यहाँ बैनुल अक़वामी सियाहों का कम आना है। कि कम आते हैं। वर्ल्ड एटलस के मुताबिक 2018 में बैनुल अक़वामी सियाहों का सबसे बड़ा मरकज़ फ्रांस रहा। 2018 में इसको हाइड मार्कर से लिखेंगे और ये फ्रांस रहा। कितना रहा बैनुल अक़वामी सियाह, कहाँ गए? सबसे ज़्यादा फ्रांस में गए, जहाँ एक साल में 89 मिलियन बैनुल अक़वामी सयाह आए। कितने? 89। इसको भी आप मार्कर से लिखेंगे 89 को। दूसरे नंबर पर इसको भी ऐड करेंगे स्पेन 83 मिलियन, तीसरे नंबर पर अमेरिका 80 मिलियन, चौथे नंबर पर चीन 63 मिलियन, पाँचवें नंबर पर इटली 62 मिलियन, छठे नंबर पर तुर्की 46 मिलियन। पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी सयाह 2 मिलियन से भी कम आते हैं। हम सोचिए कहाँ 83 मिलियन और कहाँ कितने आ रहे हैं 89 और कहाँ 2 मिलियन से भी कम आ रहे हैं। पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी सयाहों की तादाद कम होने की वजूहात में अमन व अमान की सूरत हाल, सियाहती मकामात की कम तशहीर, यानी हम इश्तहारबाजी भी हम कम कर रहे हैं। इसके लिए हम कर ही नहीं रहे हैं। इसको कम तशहीर और सियाहती मकामात पर बुनियादी सहूलियात की कमी वगैरह शामिल है। यहाँ ये अमर काबिल ज़िक्र है कि अगरचे पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी सयाह कम तादाद में आते हैं, लेकिन पाकिस्तानी सयाहों की तादाद हर लिहाज से तसल्ली बख्श। यानी पाकिस्तान के अपने ही लोग बहुत ज़्यादा यहाँ सैरिंग करते हैं। अगर बाहर से भी कमा रहे हैं तो यहाँ बहुत ज़्यादा हैं। पाकिस्तान में पाकिस्तानी सयाहों की तादाद 50 मिलियन के लगभग है। यानी पाकिस्तान के अपने 50 मिलियन लोग जो हैं वो यहाँ के इलाकों की सैर करते हैं, घूमने फिरने जाते हैं। नंबर 5 पॉइंट हमारा है सेहत को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमती इक़दाम। हुकूमत ने क्या क्या इक़दाम किए हैं सेहत को फ़रोग़ देने के लिए। नंबर 1, हुकूमत पाकिस्तान ने सेहत की अहमियत का मुकम्मल इदराक, यानी इसको पता है कि हमें इसको बढ़ाना चाहिए। इदराक करते हुए इसमें इनकलाबी इक़दाम का आगाज़ किया है। इन इक़दाम का मुख्तसर जायज़ा दर्ज झेल है। नंबर 1, वीज़ा पॉलिसी। हुकूमत पाकिस्तान, इसको हाईलाइट करेंगे, इसको हेडिंग्स बना के लिखेंगे। हुकूमत पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी सयाहों के लिए वीज़ा पॉलिसी में वाज़ेह तब्दीली की है। वीज़े के अमल को आसान और तेज़ बनाने के साथ साथ बहुत से ममालिक के सयाहों को एयरपोर्ट पर वीज़े की सहूलत का इजरा किया गया ताकि वो आराम से आएँ, वहाँ जब उनका प्रोग्राम बने आएँ और यहाँ के वीज़ा ले लें। नंबर 2, नेशनल टूरिज़्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड। हुकूमत पाकिस्तान ने सूबाई हुकूमतों की सरपरस्ती में महकमे सयाहत को मजबूत करने के लिए साथ वफाक की सतह पर एक इदारा नेशनल टूरिज़्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड तश्कील दिया है। एक बोर्ड भी बना दिया गया है। इस इदारे का मकसद वफाक और सूबों के दरमियान ताल्लुक़ को मजबूत करना है। यानी अगर कोई आता है तो वफाक को भी पता हो और जहाँ जिस सूबे में जा रहा है वहाँ भी उसका सारा लिंक मौजूद हो। नेक्स्ट हेडिंग बनाए दीगर ममालिक से ताउन। हुकूमत ने बहुत से ममालिक से, जिनमें अज़बकिस्तान, ताजिकिस्तान, नेपाल और तुर्की वगैरह शामिल हैं, मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए हैं। इन याददाश्तों में इस अज़्म का अयादा किया गया कि ये ममालिक बाहमी सेहत के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका कोशिशें करेंगे। यानी आपस में हमारे यहाँ से वहाँ लोग जाएंगे और वहाँ से जो आएंगे उनको हम पूरा हर सहूलत वहाँ पहुँचाएँगे। उसके बाद आ जाएँ निजी शोबे की हौसला अफजाई। अगली हेडिंग हमारी पहली हेडिंग थी वीज़ा पॉलिसी। नंबर 2, नेशनल टूरिज़्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड। नंबर 3, दीगर ममालिक से ताउन। नंबर 4, निजी शोबे की हौसला अफजाई।
वफाकी हुकूमत ने निजी शोबे की हौसला अफजाई के लिए बहुत से इकदाम किए हैं। मुल्क भर में सरकारी रेस्ट हाउसों को एक मुनज़्ज़म तरीके से निजी शोबे के हवाले किया जा रहा है। निजी शोबे की हरकत में आने से सियाहती सरगर्मियों में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। नेक्स्ट सियाहती मकामात। हुकूमत पाकिस्तान और सूबाई हुकूमतें नए सियाहती मकामात को फ़रोग़ देने के लिए मौसर इक़दाम कर रही हैं। सूबा खैबर पख्तूनख्वा की कमराट वादी और पंजाब में कोटली, सतिया और चकवाल में किए जाने वाले इक़दाम इसी सिलसिले की कड़ियाँ, इनको रेनोवेट किया जा रहा है। वहाँ पर सहूलतें वहाँ पहुँचाई जा रही हैं ताकि सयाह जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर आ सकें। नेक्स्ट है इजाफ़ी फ़ंड्स की फरहमी। सियाहती सहूलियात की फरहमी के लिए वफाकी सूबाई बजट में सियाहत के लिए इजाफ़ी फ़ंड्स की फरहमी को यकीनी बनाया गया है। मुनज़्ज़म तरक्की और मनसूबाबंदी, हम यहाँ पे दो अलग अलग लफ्ज़ ले रहे हैं। देखें, मुनज़्ज़म तरक्की और मनसूबाबंदी, मैंने इनको अंडरलाइन किया हुआ है, आप इसको हेडिंग बनाएंगे। शोबे सेहत की मुनज़्ज़म तरक्की के लिए बाकायदा मनसूबाबंदी की गई है। सूबा पंजाब की सियाहती पॉलिसी 2019 इसी सिलसिले की एक कड़ी है। सेहत के हवाले से मुस्तक़बिल की ज़रूरियात को पेश नज़र रखा गया है। मुख्तलिफ मनसूबों के काबिल अमल होने का जायज़ा लिया गया है। इन सियाहती मकामात को इन्हें काबिल अमल रिपोर्टों के मुताबिक तरक्की दी जाएगी। यानी पूरा प्लान किया जा रहा है किस तरह किस जगह को तरक्की देनी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सयाह हैं और हमारे मुल्क की ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की भी हो सके। अब हमने इसमें पढ़ ली, हमारे कितनी हेडिंग्स बनी इसमें, हुकूमती इक़दाम क्या क्या हैं। वीज़ा पॉलिसी, हुकूमत ने ये काम कर लिए हैं। नेशनल टूरिज़म कोऑर्डिनेशन बोर्ड, दीगर ममालिक से ताउन, फिर निजी शोबे की हौसला अफजाई, फिर नए सियाहती मकामात, इजाफ़ी फ़ंड्स की फराहमी। चले जी आगे हमने देखना है सियाहत के लिए पाकिस्तानी अवाम की ज़िम्मेदारी। हमारी भी तो कुछ ज़िम्मेदारी, हमने वो भी तो देखना। और यहाँ आपकी मेरी सबकी ज़िम्मेदारी। नंबर 1, कूड़ा करकट फेंकने से सियाहत के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तानी अवाम की कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। वो सियाहती मकामात पर नंबर 1, कूड़ा करकट फेंकने से देखें, गंदगी नहीं करनी, सबसे हमने साफ़ सुथरा रखना है। नंबर 2, मौजूदा सहूलियात को ख़राब ना करें। जो सहूलतें वहाँ मौजूद हैं उनको ख़राब ना करें। जो दरख्त लगे हुए हैं या खूबसूरत जगहें बनी हुई हैं उनको ख़राब नहीं करना चाहिए। ट्रैफिक और दीगर कवानीन की पाबंदी करें ताकि ट्रैफिक ना हो, रोड्स ब्लॉक ना हो, तरीके से जाना चाहिए। सबसे पहले क्या हुआ, कूड़ा करकट नहीं फेंकना, फिर मौजूदा सहूलतों को ख़राब नहीं करना, फिर ट्रैफिक और दीगर कवानीन की पाबंदी करनी है। नंबर 4, गैर अखलाकी हरकत से इज्तनाब, यानी वहाँ पर माहौल ऐसा साफ़ सुथरा होना चाहिए कि जो जाए वो खुश हो जाए, वहाँ गलत हरकतें ना हो। नंबर 5, खूबसूरत तस्वीर और वीडियोज़ बनाएं और सोशल मीडिया के ज़रिए दूसरों तक फैलाएं ताकि सियाहत का रुझान पैदा। और ये हमने तशहीर हमने करनी है, इश्तिहारबाजी हमने करनी है। हम जाएं, अपनी तस्वीरें खींचें। आप अपनी तस्वीर बेशक ना लगाएं, लेकिन मकामात की सोशल मीडिया आजकल हमारे पास इतना वो है कि हम हर चीज़ की तस्वीरें खींच के डाल सकते हैं। और हमारे मुल्क का जो है, अगर हम 10% तक आ जाए तो हमारी कितनी तरक्की हो सकती है। इसको अच्छे से याद करें, याद करके कॉपी पे लिखें, अपना क्वेश्चन कंप्लीट करें और 5:30 तक मेरे नंबर पर भेज दें ताकि आपकी अटेंडेंस लग सके।